बंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए। बंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए। ढीला कुर्ता टोपी जूता पहन बहुत इतराए। ढीला कुर्ता टोपी जूता पहन बहुत इतराए। रसगुल्ले पर जी ललचाया मुंह में रखा कप से। रसगुल्ले पर जी ललचाया मुंह में रखा कप से। नरम नरम था गरम गरम था जीभ जल गई लप से। फिर ये क्या हो रहा है? ये देखो, और वो कितनी देर ये देखो से पीने के पानी की टंकी में कूद रहे हैं बंदर, और यही नीचे घर वाले पी लेंगे पानी। ये पीने की नहीं होगी, ये पीने की तो ढकी मिलती है, ढकी ये वाली होगी। और फिर कितनी देर तक अंदर चले जाते हैं यार ये, वो देखो वो कितने डुबकी लगाएगा अंदर। अरे वो देखो अंदर ही है अभी तक। ओ तेरी, अरे बाप रे, कितनी देर बाद निकला है। अब वो तो अभी अंदर ही है। देखो वो अंदर ही है अभी। ओ ये आया तेरी है, का। ये आया निकल के। खतरों के खिलाड़ी है ये तो यार। पूरा लोड करो इसको। हाँ चलने दो इसको, चलने बाहर तब मजेदार आएंगे कब। वीडियो बना रहे हैं क्या? हाँ जो नहा रहे हैं। अरे वाह,